आता बातम्या पाहूया विस्ताराने सुरुवातीलाच दिवसभरातील सगळ्यात मोठी बातमी काश्मीरमधून पहलगाम मध्ये अतिरेक्यांनी पर्यटकांवर हल्ला केलाय सत्तावीसहून अधिक पर्यटक यामध्ये ठार झाल्याची सूत्रांनी माहिती दिली आहे तर जखमींमध्ये महाराष्ट्रातील चौघांचा समावेश आहे महाराष्ट्रातील दोन पर्यटकांचा मृत्यू झाल्याची माहिती सुद्धा समोर येत आहे तर धर्म विचारून गोळीबार केल्याची सुद्धा माहिती येते पर्यटक काश्मीरमध्ये मोठ्या संख्येने होते दरम्यान या ठिकाणाहून आता पर्यटक परतण्यास सुरुवात झाली आहे

ठीक है तो ठीक है हम बचा देंगे। आप टेंशन मत लो मैं आ रहा हूँ मैं कहाँ पे आपका ये हस्बैंड। क्या हुआ इसको क्या हुआ ओके डोंट वरी डोंट अ वाटर सर ओके Kalau misalnya hal yang काश्मीरमध्ये आंदोलन सुद्धा केलेलं आहे या हल्ल्याविरोधात हे आंदोलन करण्यात आलेलं आहे यामध्ये पाकिस्तान मुर्दाबाद असे फलक हे जाणण्यात आलेले आहेत पाकिस्तानचा निषेध करण्यात आलाय तरी दृश्य आपण पाहतोय काश्मीरमध्ये पहेलगाव मध्ये हा हल्ला झाला अतिरेक्यांनी के हल्ला केला या हल्ल्यामध्ये सत्तावीसहून अधिक जण जखमी झालेले आहेत भारतीय सैन्य आता कॉम्बिंग ऑपरेशन शुरू है दूसरी कड़े काश्मीरी नागरिका आंदोलन सुधा अनंतनाग में पहलगाम में हुआ है न जाने दर्जनों लोगों की ये खबरें आ रही है कि उन्हें टारगेटेड किलिंग करके उनसे उनका मजहब पूछ करके उनके ऊपर गोली चलाई गई है ये कब तक ये टारगेटेड किलिंग्स का सिलसिला जारी रहेगा हम होम मिनिस्टर अमित शाह साहब से और प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी से ये पूछना चाहते हैं कि हालात जम्मू कश्मीर में कब सुधरेंगे अभी ये जम्मू में और कश्मीर से मासूम लोग मिसिंग लापता पाकिस्तान एक नए मॉड्यूल के तहत भारत में अशांति पैदा करने की कोशिश कर रहा है हालांकि जम्मू संभाग के सीमावर्ती और पहाड़ी क्षेत्र में हिंदू समाज के लोगों को निशाना बनाकर यहाँ पे एक डिविजन पैदा करके एक नई दिशा पे इस आतंकवाद को लेने की कोशिश की गई जम्मू कश्मीर मधे पहलगाम जवर एक दहशतवादी हल्ला है ज्यादा का ही पर्यटक है जख्मी है अत्यंत दुखा की है परतु चंगली बी अभी है कि यह सग पर्यटक हेलिकॉप्टर मदती वेगवेगे हॉस्पिटल मध्य पोचवेला है यहां जे दहशतवादी इन्वॉल्व है विरुद्ध दहशतवादी अभियान जे है ये काम को अंजाम दे रहे हैं पाकिस्तान की आर्मी टेररिस्ट भेज रही है उन्हीं रूट से भेज रही है वहीं पे आ रहे हैं और उनको स्लीपर सेल्स रिसीव करते हैं वीआईपी ट्रीटमेंट मिलती है और वो बड़े आराम से रहते हैं और फिर निकल जाते हैं या गोली लग गई तो मर, मर जाते हैं नहीं तो निकल जाते हैं क्यों हो रहा है ये